Good morning, student. Welcome you all. So today I am going to start chapter number 7, that is Glimpses of India. So as you all know that in this particular chapter we have around 3 parts. So we have already done the 2 parts. The first part is the bakers from Goa and the second part is Coorg, and the third part, that is tea from Assam. And that is the third part. So today we will start this part only, that is Tea from Assam, written by Arup Kumar Dutt. So in this chapter we will see there are two main character, Pranjal and the Rajveer. Both are friends and means the classmates. Let's start. So Pranjal, a youngster from Assam, is Rajveer's classmate at school in Delhi. Pranjal's father is the manager of a tea garden in Upper Assam, and Pranjal has invited Rajveer to visit his home during the summer vacation. So as I told you, in this chapter there are two main characters, Pranjal and Rajveer. Both are friends. And Pranjal belongs to the Assam. It means he is born and brought up in Assam. So Rajveer is classmate, and Rajveer and Pranjal both are studying in Delhi schools. And Pranjal father jo kya hai, ek manager hai tea garden ke, where the upper Assam, right? And Pranjal ne one time invite kiya Rajveer ko ki just come and visit Assam during the summer vacations. Okay, so the very first paragraph of this chapter, chai garam garam chai, a vendor called out in a high pitched voice. So vendor is sailor, rup jo bhi cheeze bechte hai usko sailor kaha jata hai, राइट सो आपने देखा होगा जब भी आप ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हो या बाहर बस में ट्रैवल कर रहे हो, तो यहाँ पे जब भी कोई स्टॉप आता है या बस स्टॉप आता है या ट्रेन स्टॉप आता है, स्टेशन आता है, तो वहाँ पे बहुत सारे वेंडर्स होते हैं. सो वैसे ही एक वेंडर था जो टी सेलर था, टी बेचता था, तो चिल्ला रहा था बहुत अच्छी आवाज़ में क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा क्राउड होता है, दैट्स वाई उनका बहुत हाई पिच्ड होता है, राइट, वॉइस का. सो जस्ट ऐसे ही वो बोल रहे थे चाय गरम एंड गरम चाय. ही केम अप टू देयर विंडो एंड आस्क्ड चाय साहब. सो जो सेलर था, जो विंडो था, वो विंडो पे आया. किन की विंडो पे? अब क्या बताया था कि प्रांजल और जो राजवीर हैं वो दोनों फ्रेंड्स हैं, और समर वेकेशन पे प्रांजल ने इनवाइट किया है किसको? राजवीर को. तो वो दोनों कहाँ जा रहे हैं? आसाम जा रहे हैं. तो उनकी जर्नी ही बेसिकली पोएट यहाँ पे डिस्क्राइब कर रहे हैं, राइट. सो जैसे उन्होंने कहा कि साहब चाय, सो गिव अप टू गिव अस टू कप्स, प्रांजल सेड. तो प्रांजल ने कहा कि हमें कितने कप दो? दो कप चाय के दो. दिस सिप द स्टीम्ड steaming hot liquid, almost everyone in their compartment was drinking tea too. So sip karte hum usually chai ko, and steaming hot liquid, aur wo bahut zyada garam tha to wo steam kar raha tha, usme se bhap aa rahi thi, and almost matlab wahan pe jitne bhi train mein log the, kuch ko chhod ke almost busy in drinking tea. So do you know that over 80 crore cups of tea and drunk every day throughout the world, Rajveer said. So Rajveer told Pranjal कि क्या तुम्हें पता है कि अराउंड 80 crore कप्स ऑफ टी एवरी डे कंज्यूम होते हैं थ्रू आउट द वर्ल्ड. हू? सो हेयर द वर्ल्ड व्यू. व्यू बेसिकली यूज टू एक्सप्रेस सरप्राइज, राइट. इट्स अ वर्ड टू एक्सप्रेस सम एक्सप्रेशंस, राइट, फेशियल एक्सप्रेशंस. तो एक्सक्लेम प्रांजोल, टी रियली इज वेरी पॉपुलर. सो वो कहता है प्रांजोल की हाँ, टी बहुत पॉपुलर है. सो द ट्रेन पुल्ड आउट ऑफ द स्टेशन. प्रांजोल ब्यूरी हिज नोज इन हिज डिटेक्टिव बुक अगैन. सो जैसे ही ट्रेन वापस स्टार्ट होती है या मूव अहेड होती है, देन प्रांजोल जो था वो ब्यूरिड हिज नोज. ब्यूरिड हिज नोज का मतलब था इमर्स्ड इन रीडिंग, कि जो पर्सन को बहुत ज़्यादा पढ़ने का शौक होता है ना, सो वापस अपनी बुक मीन्स हिज लव डिटेक्टिव बुक्स
टू मच, सो वो अपनी वापस डिटेक्टिव बुक्स में पढ़ने लग जाता है प्रांजल. बस राजवीर टू वॉज एन आर्डेंट, आर्डेंट मीन्स वेरी एंथुजियास्टिक और पैशनेट आप कह सकते हो, आर्डेंट फैन ऑफ डिटेक्टिव स्टोरी. मीन्स राजवीर ऑल्सो फैन और फॉन्ड ऑफ सम डिटेक्टिव स्टोरीज, बट एट द मोमेंट, बट एट दैट मोमेंट एक्चुअली वेन they were in the train, he was keener means extremely eager, right, on looking at the beautiful scenery. But that time वो बहुत ज़्यादा eager था कहाँ देखने के लिए, जो beautiful scenery उसको train में की विंडो से नज़र आ रही थी वो देखने में बहुत ज़्यादा interested था, rather than to read that some detective story. So it was green everywhere. Rajveer had never seen so much greenery before. So Rajveer के लिए तो क्या था, ये first time था कि उसने ऐसी कुछ scenery पहले नहीं देखी थी, right? Then the soft green paddy fields give way to the tea bushes. अब जो paddy means जो field with rice is grown ना, जहाँ पे rice grown होते हैं वो fields भी थे, ठीक है, give way to tea bushes. और कहाँ रास्ता जा रहा था जिनके लिए, जो टी बुशेस भी थी वहाँ पर. सो बेसिकली क्या होता था कि इस तरह की चीज़ें जब राजवीर वगैरह देखते थे, ठीक है, राजवीर और मतलब प्रांजल, तो प्रांजल के लिए तो कुछ बड़ी बात नहीं थी, राइट, कि उसने ये ऑलरेडी चीज़ें देख रखी थी, उसके लिए कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी कि सारी चीज़ें वापस देखना. तो बट राजवीर जो था वो फर्स्ट टाइम था उसका, ठीक है, इसलिए वो डिटेक्टिव स्टोरीज में ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके वो बाहर देख रहा था द ब्यूटीफुल सीनरी. इट वॉज मैग्निफिशेंट, सो मैग्निफिशेंट मीन्स एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल. सो वैसे तो हम मैग्निफिशेंट का यूज़ करते हैं लार्ज, बहुत वास्ट, इन सब वे में, बट हियर द मैग्निफिशेंट मीन्स कोई भी एक्सट्रीम जो चीज़ें होती है उसके लिए हम मैग्निफिशेंट का यूज़ करते हैं बेसिकली. बट हियर द मैग्निफिशेंट मीन्स द एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल सीन. सो इट वॉज अ मैग्निफिशेंट व्यू अगेंस्ट द बैकड्रॉप ऑफ डेंसली वुडेड हिल्स, अ सी ऑफ टी बुशेस स्ट्रेच्ड एज फार एज द आई कुड सी. तो अभी कह रहे हैं कि जो बैकड्रॉप जो डेंसली वुडेड हिल्स थी, ठीक है, हिल से पहाड़ वगैरह थे, बहुत डेंस थे, घने थे, जहाँ से एज हिल्स अ सी. सो इट यहाँ पे जो वुडेड हिल्स है उसको कंपेयर किया गया है सी से, समुद्र से, जैसे वो बहुत ज़्यादा बड़ा होता है और जहाँ तक आपकी आंखें उसको देख सकती हैं वहाँ तक आप देखते हो उसको. ऑफ टी बुशेज स्ट्रेच्ड एज फार एज, जो टी बुशेज थी उनके साथ में वो लगी हुई थी, तो उसको जितनी दूर तक आपकी आंखें देख सकती हैं उतनी दूर तक वो दिख रहा था. सो ड्वार्फिंग, ड्वार्फिंग मीन्स होता है मेकिंग अदर लुक स्मॉल, किसी और को छोटा दिखाना. यहाँ से ऐसा जो ड्वार्फ मीन्स छोटा होता है, बट किसी और को छोटा दिखाने की बात हो रही है यहाँ पे. सो ड्वार्फिंग द टाइनी टी प्लांट्स वर टॉल स्टडी, स्टडी मीन्स स्ट्रॉन्ग शेड्स ट्री. सो क्या होता था कि जो बड़े बड़े ट्री होते थे ना उनके साथ में जो टाइनी टी प्लांट्स थे ना वो बहुत ड्वार्फ लग रहे थे, ठीक है, और ज़्यादा ड्वार्फ लग रहे थे उनके साथ ही थे. एंड एमिड्स द ऑर्डरली, एमिड्स मतलब इन द मिडल ऑफ ऑर्डरली रोज, जो रोज बनी थी बुशेस की उनके साथ में इन द मिडल में वो सारे ड्वार्फिंग ट्रीज टाइनी टी प्लांट्स थे. बुशली मूव डॉल लाइक फिगर्स, सो इट वॉज लाइक कि ऐसा दिख रहा था कि जस्ट एक कोई डॉल लाइक फिगर हो वैसे वो नज़र आ रहे थे. So in the distance was an ugly building with smoke blowing out of the tall chimneys. So अब देखो कि टी प्लांट के प्लांट स्टेशन बहुत वहाँ पे थे, तो वहाँ पे एक अगली बिल्डिंग थी जो स्मोक प्रोड्यूस कर रही थी, जहाँ पे बड़ी सी चिमनी लगा रखी थी. एंड ब्लोइंग मीन्स मूविंग और फॉलोइंग आउटवर्ड्स, मतलब उसमें से बाहर धुआं निकल रहा था. हे अ टी गार्डन, राजवीर क्राइड एक्साइटेडली. सो सडनली राजवीर क्राइड इन टू मच एंथुजियाज्म, और उसने क्या बोला, देखो टी गार्डन आ गया. प्रांजल हु हैड बीन बॉर्न एंड ब्रॉट अप ऑन द प्लांटेशन डिडंट शेयर राजवीर एक्साइटमेंट. तो जो प्रांजल था वो तो भाई उसको तो इतना कोई एक्साइटमेंट था नहीं, क्योंकि वो बॉर्न एंड ब्रॉट अप यहीं पे हुआ था, प्लांटेशंस उसने देखी थी, तो वो राजवीर के साथ जो एक्साइटमेंट था वो शेयर नहीं कर रहा था. मीन्स जो राजवीर मीन्स जो प्रांजल था, राइट, सो ही हैज बीन ऑलरेडी इन बॉर्न एंड ब्रॉट अप सच अ प्लेस, सो ही हैज witnessed greenery all through his life, so that is the main reason he didn't join the Rajveer excitement. All right, so this is tea country now, he said. Assam has the largest concentration of plantation in the world. You will see enough gardens to last you a lifetime. So यहाँ पे क्या था, ये कह रहे हैं कि पूरे कंट्री में, मतलब आप पूरे
वर्ल्ड में देखोगे तो आसाम एक लार्ज प्लांटेशन है टी का, ये पूरे वर्ल्ड की बात है, नॉट ओनली इन इंडिया बट इन द एंटायर वर्ल्ड आसाम इज द लार्जेस्ट कॉन्सेंट्रेशन ऑफ प्लांटेशन इन टी टी और ब्रिवरेजेस. सो आई हैव बीन रीडिंग एज मच एज आई कुड अबाउट टी, राजवी से. तो राजवी ने कहा कि मैं जितना पढ़ सकता था उतना मैंने टी के बारे में पढ़ा है. नो वन रियली नोज हु डिस्कवर टी बट देयर आर मैनी लेजेंड्स. सो कह रहे हैं कि बट तो पहले तो राजवी ने कहा कि आई हैव केप्ट रीडिंग अबाउट टी अ लॉट एंड देर आर सो मैनी लेजेंड्स. सो वॉट लेजेंड्स देन मीन्स प्रांजल सेड कि मतलब क्या कह रहे हो, कौन से लेजेंड्स. So he said कि well there is the one about the Chinese emperor who always boiled water before drinking it. So now he's telling he told the story, he was telling the story कि भाई एक Chinese emperor था, राजा था, king था, who always boiled water before drinking it. Means वो हमेशा पानी पीने से पहले boil करता था, right, water को. So one day a few leaves of the twigs burning under the pot fell into the water giving it a delicious flavor. So जैसे ही वो एक दिन कहीं बैठा था तो वहाँ पे क्या कुछ पत्ते आके उसकी पानी में गिर गई और वो boil हो गई. तो after the boiling उनमें से एक बहुत delicious flavor आया, right? तो it is said they were tea leaves. तो ऐसा कहा जाता था कि वो क्या थी, tree leaves थी. तो तब से चाय का मतलब इतनी तरह से नहर क्रिएशन हो गया. सो टेल मी अनदर स्कॉफ्ड प्रांजल. स्कॉफ्ड मीन्स लाफ्ड. प्रांजल हंसता बोलता है कि अच्छा अच्छा तुमने ये दो लेजेंड्स के बारे में बताया था तो ये तो वन हुआ, दूसरी क्या है, जस्ट टेल मी. सो वी हैव एन इंडियन लेजेंड्स टू. मीन्स अभी कह रहे हैं कि भाई हमने तो चाइनीज के बारे में मैंने अभी आपको बताया, हमारे पास इंडियन लेजेंड्स भी हैं लाइक बौद्धि धर्मा. अब देखो बौद्धि धर्मा क्या है, एन एंशियंट बुद्धिस्ट. एंशियंट बुद्धिस्ट के बारे में बात कर रहे हैं. एस्टिक. एस्टिक मीन्स होता है हर्मिट और डिवोटी और योगी आप लोग कह सकते हो. कट ऑफ हिज आईलिड्स बिकॉज ही फेल स्लीपी ड्यूरिंग द मेडिटेशन. सो हमने पता है कि बुद्ध धर्म यानी बुद्धिस्ट जो लोग फॉलो करते हैं वो क्या करते हैं कि वो बहुत डिवोटी होते हैं, राइट, गॉड्स को लेकर, योगी टाइप के जो लोग होते हैं. तो जब वो मेडिटेशन कर रहे होते हैं तो वो जो बुद्धिस्ट थे वो मेडिटेशन जब कर रहे थे तो वो थोड़ा कॉन्सेंट्रेशन नहीं दे पा रहे थे, उनको नींद आ रही थी. तो उन्होंने क्या करा, ही जस्ट कट ऑफ हिज आईलिड्स और जिससे उनको नींद ना आए वो मेडिटेशन प्रॉपरली कर सके. देन 10 टी प्लांट्स, रिमेंबर दिस लाइन, 10 टी प्लांट्स ग्रू आउट ऑफ द आईलेट. सो उनकी आईलेट से कितने प्लांट्स ग्रू है, 10 टी प्लांट्स ग्रू है ऐसा कहा जाता है, राइट. सो द लीव्स ऑफ दीज प्लांट्स व्हेन पुट इन हॉट वाटर एंड ड्रंक बैनिश्ड स्लीप. बैनिश मीन्स गेट रिड ऑफ. सो बेसिकली ऐसा बोलते थे कि जब भी उन टी प्लांट्स को पानी में हॉट वाटर में आप डालोगे तो क्या हो जाएगा, उसको पीने के बाद आप जो स्लीप होगी उसे गेट रिड ऑफ हो जाओगे, मतलब जो नींद है वो नहीं आएगी आपको. सो द टी वॉज फर्स्ट ड्रंक इन चाइना, राजवीर एडेड, एज फार बैक एज 2700 BC. इनफैक्ट वर्ड सच एज टी, चाय, चीनी आर फ्रॉम चाइनीज. सो ऐसा कहा जाता है कि भाई चाइना से फर्स्ट आई है ये चाय, इसलिए इसको चाय, चीनी और ऐसा कुछ नाम दिया गया है. टी केम टू यूरोप ओनली इन द 16th century एंड वॉज ड्रंक मोर एज मेडिसिन देन एज बेवरेजेस. सो क्या होता था कि टी यूरोप में आई थी अराउंड 16th century में एंड इट वॉज कंज्यूम्ड एज अ मेडिसिन देन एज बेवरेज. बेवरेज की तरह यूज नहीं कर सकते थे, टू ड्रिंक समथिंग बेवरेज मीन्स अ ड्रिंक, ओके, एंड वो यूज़ करते थे एज अ मेडिसिन. देखो अभी भी आप लोग को अगर कोल्ड कफ होता है तो आपके घर में आपकी मदर चाय आपको बनाकर देती हैं तो उसे अब थोड़ा रिलीफ मिलता है, राइट. सो वो मेडिसिन की तरह लेते थे, बेवरेज की तरह नहीं लेते थे. सो द ट्रेन क्लैटर्ड. सो क्लैटर्ड मीन्स इट वॉज अ साउंड मेड बाय द ट्रेन ऑन द ट्रैक्स. ट्रैक्स पे जो साउंड होता है बाय द ट्रेन वो उसे क्लैटर्ड कहते हैं. इन टू मैरियनी जंक्शन. मैरियनी जंक्शन पे ऐसा साउंड हुआ. द बॉयज मीन्स नाउ दे जो भी उनकी कॉन्वर्जेशन चल रही थी उस कॉन्वर्जेशन के मिड में ही एक क्लैटर्ड साउंड आता है. द बॉयज कलेक्टेड देयर लगेज एंड पुश देयर वे टू द क्राउडेड प्लेटफॉर्म. नाउ उन्होंने अपना कलेक्ट किया लगेज और वो प्लेटफॉर्म पर आते हैं. प्रांजल पेरेंट्स वो वेटिंग फॉर देम. सो एज यू ऑल नो डेट प्रांजल के फादर जो है वो आसाम में ही हैं तो वो उनको पिक करने आए थे स्टेशन पर.
Soon they were driving towards देखिया बारी, द टी गार्डन मैनेज बाय प्रांजल्स फादर. तो अब वो कहाँ जा रहे हैं, देखिया बारी में, क्योंकि टी गार्डन्स जो है वो वहाँ के मैनेजर हैं. कौन? प्रांजल्स फादर, उसी टी गार्डन को मैनेज करते हैं. तो ये वहीं जा रहे हैं, जिसका नाम क्या है, देखिया बारी. एंड आर लेटर द कार व्हीर्ड, व्हीर्ड मीन्स मूव्ड शार्पली ऑफ द मेन रोड. अब मेन रोड पे कार जाती है. दे क्रॉस द कैटल ब्रिज एंड एंटर देकियाबारी टी स्टेट. कैटल ब्रिज को क्रॉस करते हैं और कहाँ आते हैं, देकियाबारी टी एस्टेट पर वो आते हैं. सो ऑन बोथ साइड ऑफ द ग्रेवल, ग्रेवल मीन्स रूट एग्रीगेशंस ऑफ रॉक फ्रेगमेंट्स, जो छोटे छोटे टुकड़े होते हैं ना रॉक फ्रेगमेंट्स के, बारीक बारीक आप कह सकते हो पत्थर. सो ऐसे रोड्स बने हुए थे वहाँ पे. वह एक्रे अपॉन द एक्रे ऑफ टी बुशेज, मतलब बहुत दूर दूर तक आप सिर्फ टी बुशेज देखेंगे वहाँ पे. ऑल नीटली प्र्यून्ड, प्र्यून्ड मीन्स कट टू द सेम हाइट, मतलब अच्छे से नीटली कट थे वो और सेम हाइट पर थे. ग्रुप्स ऑफ टी प्लकर्स विद बैम्बू बास्केट्स ऑन देयर बैग्स. अब देखो क्या था कि ऐसे जब भी आप वहाँ जाओगे या विटनेस करोगे उस जगह को, तो अब देखोगे कि वहाँ पे बैम्बू बास्केट पीछे लोग बैग पे लगाते हैं और टी प्लग करते हैं. वियरिंग प्लास्टिक एप्रॉन्स, एप्रॉन्स मीन्स आउटर ड्रेस. एप्रन्स पहनते ना अपन जब हम किचन में खाना बनाते हैं, वैसे एप्रन्स नहीं होते, उनके थोड़े से प्लास्टिक से एप्रॉन्स होते हैं जो वो पहनते हैं वो. सो वर प्लकिंग द न्यूली स्प्राउटेड वीड्स, तो उनका प्लग करने का ऐसा नहीं कि सारी पत्तियां बस तोड़नी होने, वो प्लग करना है जिससे अच्छी टी बनती है, उन्हें वो प्लग करना होता है जो स्प्राउटेड लीव्स होती है. तो इट वॉज अ वेरी बेसिकली इट इज़ अ वेरी डिफिकल्ट टास्क. अगर आप देखोगे इजी लगता है सुनने में, बट इट्स क्वाइट टफ. सो प्रांजल्स फादर स्लोड डाउन द अलाउ अ ट्रैक्टर पुलिंग अ ट्रेलर रोल्ड ऑफ टी लीव्स टू पास. अब प्रांजल के फादर ने थोड़ा सा गाड़ी को स्लो किया क्योंकि वहां से ट्रैक्टर आ रहा था जिसमें क्या थी, टी लीव्स थी. तो उन्होंने सोचा कि उसको पास हो दो, देन वो अपनी गाड़ी को आगे लेके जाएंगे. तो दिस इज द सेकेंड फ्लश और स्प्राउटिंग पीरियड, इज़न्ट इट मिस्टर बैरियो. सो हियर द मिस्टर बैरियो मीन्स मे बी द फादर ऑफ प्रांचुल. सो राजवीर आस्क्ड टू मिस्टर बैरियो कि दिस इज द सेकेंड फ्लश और स्प्राउटिंग पीरियड, इट्स लास्ट फ्रॉम मे टू जुलाई एंड यील्ड्स द बेस्ट टी. सो मतलब ये मे टू जुलाई में आता है और बेस्ट टी यहीं पे इस टाइम पे ही प्रोड्यूस होती है. तो यू सीम टू हैव डन योर होमवर्क बिफोर कमिंग, प्रांजल फादर सेड टू सेड इन सरप्राइज. सो प्रांजल के फादर ने कहा कि तुम यहाँ पे आने से पहले अपना होमवर्क करके आए हो, इट मीन्स टी के बारे में काफ़ी अच्छी नॉलेज लेकर आए हो. सो येस मिस्टर बैरवा, राजवीर एडमिटेड. राजवीर ने कहा येस, बट आई होप टू लर्न मच मोर वाइल आई एम हेयर. सो नाउ ही सेड कि नाउ आई हैव टू नो सो मैनी थिंग्स अबाउट द टी, अबाउट द टी गार्डन, राइट. सो जब कब तक, जब तक मैं यहाँ पर हूँ. सो विद दिस वी कम टू एन एंड ऑफ लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन. सो आई होप यू ऑल अंडरस्टैंड दिस चैप्टर वेरी वेल. सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.